नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल आईजी मेंटोर वासु। आज अनबॉक्सिंग रहेगी है मेरे लास्ट प्रोडक्ट की। आई नो बहुत लोग सोच रहे हैं अनबॉक्सिंग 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 ही चलती जा रही है सारे गैजेट्स की, लेकिन अभी ठीक है, सामान लिया तो अनबॉक्सिंग करनी है। दो ये प्रोडक्ट मैंने लेना नहीं था, बट क्योंकि ये प्रोडक्ट जो मैं लाया था बाहर से, एक्चुअली हुआ क्या था मैं आपको दिखा देता हूँ। दैट्स दिस कीबोर्ड दैट आई हैव बॉट एंड ये कीबोर्ड मुझे लेना इसलिए नहीं था क्योंकि मैं ऑस्ट्रेलिया से एक कीबोर्ड ऑलरेडी लेके आया था जो मेरे जीजू का था, वो उनके यूज का नहीं था। अब तो व्हाई नॉट सेव सम मनी। तो ये लॉजिटेक का कीबोर्ड, दिस इज K470, ये मैं लेके आया था वहां से। बट प्रॉब्लम क्या हो गई कि टेस्ट नहीं करा था इसे वहां पर चलाकर। यहाँ पर अगर टेस्ट करा तो इसकी 6 से 7 कीज चल नहीं रही थी। दैट वाज द प्रॉब्लम। और फिर मुझे एक कीबोर्ड लेना पड़ा। मुझे थोड़ी सी कंफ्यूजन थी मैं कौन सा कीबोर्ड लूं, तो मैंने Amazon पे कई कीबोर्ड्स चेक करे। रेटिंग्स कुछ की 3.5, 4, 3.8 ऐसे थी, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था। सो आई एक्चुअली वेंट टू अ शॉप इन मॉडल टाउन, और वहां पर एक मेरे फ्रेंड हैं पुराने, उन्हीं का उनका ये सब काम है एक्सेसरीज का। तो उनके कहने पर मैंने ये एमकीट, AMKE एमकीट, आई डोंट नो व्हाट्स द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, एमकीट का हमने एक कीबोर्ड और माउस लिया है। दो माउस का हमारा यूज है नहीं, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी माउस बहुत एक अच्छा है जो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया था। तो ये कीबोर्ड मैंने इसलिए लिया, एंड इस कलर में भी इसलिए लिया क्योंकि ये पूरा मैक और मेरे मॉनिटर से मैच कर रहा था। पड़ा मुझे ये टोटल 1600 रुपए का, एंड इट्स अ ब्लूटूथ डोंगल कीबोर्ड। और बस अब इसको लगा कर देखते हैं सिस्टम में कि ये कैसा लग रहा है चलाने में, और साथ में एस्थेटिकली भी देखते हैं कैसा लग रहा है। पहले से हम करते हैं अनबॉक्स और फिर इसे अटैच करते हैं। आइए, तो गाइस कीबोर्ड को करते हैं अनबॉक्स। इसका ये टेप उतारते हैं। टेक दिस ऑफ। ओके, तो ये हमें ऐसे इस थर्माकोल के पेपर में मिला है, सॉफ्ट थर्माकोल में। इसका माउस है, इसका यूज है नहीं एज सच, क्योंकि हमारे पास ये एक यू ग्रीन का अर्गोनॉमिकल माउस है ऑलरेडी, तो हमें जरूरत नहीं है इस माउस की। बट देखते हैं कैसा है। ओके, सो दिस इज हाउ इट लुक्स। स्मॉल, कॉम्पैक्ट, नाइस एंड मैचिंग विद द मॉनिटर ऑफ कोर्स। तो गाइज ये है हमारा कीबोर्ड, और इसके बैक पर डलेंगी बैटरीज। यहाँ पर इसका एक डोंगल भी होगा। एक चीज मैंने सॉरी इनिशियली थोड़ी सी गलत बता दी थी, ब्लूटूथ नहीं है इसमें, सिर्फ डोंगल से चलेगा ये। पहले हम इसमें डाल देते हैं बैटरीज। इसमें जाएंगी AAA 1.5 वोल्ट की बैटरीज, तो वो हम डालते हैं इसमें। एंड जो इसका डोंगल है, दैट इज नॉट इनसाइड दिस, बट इट इज इनसाइड द माउस दैट वी हैव गॉट। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि माउस भी आपको साथ में ही कनेक्ट करना है। इसके बैक साइड पे इसका डोंगल है, यहां से हम लोग इसे निकालेंगे एंड इसे अपने मैक में हम कनेक्ट कर देते हैं। ओके, इट्स डन। तो इसमें आपको दिखाता हूं इस कीबोर्ड का फंक्शन कि कितना सही से चल रहा है। जस्ट सेकेंड, इसे एडजस्ट कर लेते हैं थोड़ा। ऑलराइट, सो लेट्स लॉग इन। ये हमने डाला पासवर्ड। Right, so this is asking for the keyboard to be identified। इसके लिए हमें पहले शिफ्ट के राइट वाली की को प्रेस करना है, एंड देन शिफ्ट के लेफ्ट वाली की को। ओके, और हम इसमें बताएंगे कि हमारा कीबोर्ड जो है दैट इज इंटरनेशनल, डन। ओके, सो चलते हैं हम नोट्स पे। तो लेट्स सी इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस कैसा है। एंड मैं देखता हूँ यहाँ पर कैमरा एंगल एडजस्ट करके, अब दैट्स राइट, हमें दिख रहा है क्लियरली। So let's write something. Let's write our page's name, that is IG Mentor Vasu. Okay, perfect. Is going to reach 10K followers really soon on Instagram. Okay, not bad। अगर हम ये देखेंगे यहाँ पर, तो इसने परफेक्टली पूरा विदाउट एनी मिस्टेक्स, आईजी मेंटोर वासु क्योंकि एक डिक्शनरी का वर्ड नहीं है, इसलिए इसके नीचे रेड लाइन है। अदरवाइज इट इज परफेक्ट, विदाउट एनी मिस्टेक्स इट हैज हैपेंड। और चलने में बहुत स्मूथ है यार। आई मीन, अगर हम इसकी कीज की तरफ ध्यान दें तो दे आर इवनली स्पेस्ड। दे हैव दैट लिटिल क्लिकी साउंड, नॉट अ लॉट लेस। और स्पेसिंग कीज में बहुत अच्छी दी हुई है। ऊपर इसके सारे फंक्शन कीज दी हुई है। दिस इज कंपैटिबल विद बोथ विंडोज एंड मैक, जिसका निशान यहाँ पर बना हुआ है कि विंडोज और मैक दोनों के साथ कंपैटिबल है। तो ऑल इन ऑल 1600 रुपए, नॉट अ बैड डील।
मे बी कुछ लोगों के लिए महंगा लग सकता है। Amazon पे एक्चुअली ये 1300 रुपए का मुझे मिल रहा था, लेकिन उस पे बहुत रिव्यूज खराब थे कि देयर हैज बीन सर्टेन प्रॉब्लम्स और कई लोगों का ये कीबोर्ड नहीं चल रहा था आउट ऑफ द बॉक्स। लेकिन मैं एक सील्ड पैक लाया था एंड आराम से भी ये कनेक्ट हो गया इसके साथ विदाउट एनी प्रॉब्लम्स। और जस्ट मैक ने अपना पूछा कि आइडेंटिफाई योर कीबोर्ड एंड हमने वो करा, ये पूरी तरह अटैच हो गया इसके साथ। तो दैट वाज माय रिव्यू ऑन द M Keat कीबोर्ड। गाइस इस कीबोर्ड का एग्जैक्ट नाम दो M Keat WI की मिनी कीबोर्ड है। इसका Amazon का लिंक मैं नीचे डाल भी दूंगा, बट आई एम टेलिंग यू अगेन, मैंने ये Amazon से नहीं मंगवाया है, मैंने ये लिया है अपने एक फ्रेंड के स्टोर से। उसका स्टोर है मॉडल टाउन में, एंड मॉडल टाउन दिल्ली आई एम टॉकिंग अबाउट। एंड बस वहां से मैं लेके आया था। मुझे थोड़ा सा कॉस्टली पड़ा, लेकिन एटलीस्ट आई वाज श्योर कि, क्योंकि इसकी 1 साल की वारंटी भी थी एंड ही हिमसेल्फ गेट्स द वारंटी गाइड इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम विद द प्रोडक्ट। सो मेरे लिए थोड़ा सा इजी था। 300 रुपए नहीं देखने से मुझे एक्स्ट्रा लग रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट चीज सही आनी चाहिए। दैट इज व्हाट ऑल द कंज्यूमर्स वांट। और बस आज का रिव्यू हम यहीं खत्म करते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। कीप फॉलोइंग IG मेंटोर वासु। बाय बाय।